तो हाँ, तो ये क्या हाल चाल है। तो भी उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से हमारे होता है कब इस तरह सस्ते और मुस्कुराते रहे, ऐसे हम अपना प्यार देते हैं। अभी यार सपोर्ट भी करना है। तो भाई यार न्यू एक प्रॉब्लम आई हुई है। तो भाई यार क्या प्रॉब्लम है। तो भाई स्पाइडरमैन की जो नहीं है मैप, अगर वो हम सेलेक्ट करते हैं लेकिन भाई मैच स्टार्ट नहीं होता है, तो भाई क्या प्रॉब्लम है, क्या सोल्यूशन है। तो भाई आप लोग अगर मेरी जान, अगर मेरी जिगर, अगर आप लोग इस वीडियो को एंड तक देखेंगे ना, तो मेरी जिगरो आप लोगों का जो नहीं है सोल्यूशन वो इसको हम हल करेंगे ना। नो टेंशन, टेंशन आप लोगों ने बिल्कुल भी नहीं लेना है। और यार सब्सक्राइब कर देना, प्लीज सब्सक्राइब कर देना है चैनल को यार, बिल्कुल ही फ्री में सब्सक्राइब हो जाता है चैनल। तो सही है, ये आप लोगों के लिए चुम्मी है, सस्ता वाला चुम्मी है, ये महंगा वाला चुम्मी है, और भाई ये और भी महंगा वाला चुम्मी है। तो यार मेरी जिगरो कर देना सब्सक्राइब। सही है, तो यार जो नहीं स्पाइडरमैन का मूड हम जब लगाते हैं, तो भाई जब यार लगाते हैं ना, तो भाई स्टार्ट करते हैं लेकिन स्टार्ट नहीं होता है मैच। क्यों नहीं स्टार्ट होता है, क्या प्रॉब्लम है। तो भाई आप लोगों को मैं बता दूं, यहाँ पे आप लोगों ने क्या करना है, सबसे पहले तो भाई आप लोगों ने क्या करना है, सेटिंग्स में जाना है, यहाँ पे टैप कर देना है मेरी जिगरो। टैप करने के बाद आप लोगों ने क्या करना है, लॉग आउट करने हैं। यहाँ पे मेरी जिगरो लॉग आउट। सी नो टेंशन मेरी जिगरो, यहाँ पे लॉग आउट करने के बाद आप लोग देख सकते हो यहाँ पे रिपेयर की कुछ सेटिंग्स है। मैं रिपेयर की सेटिंग में आप लोग जाओगे नहीं यार, जिगरो से यहाँ पे देखो कुछ अलग ही हो गया यार। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे रिपेयर की सेटिंग में जैसे ही हमने टैप किया, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो तो स्पाइडरमैन, इसके ऊपर मेरे जिगरो आप लोगों ने क्या करना है, टैप कर देना है। टैप करने के बाद ओके कर देना है। ऐसे ही ओके करने के बाद भाई आप लोग का जो नहीं गेम वो बिल्कुल ही मेरे जानो कट जाएगी। कट जाने के बाद भी फिर से भाई क्या करना है, पबजी को स्टार्ट कर देना है। और क्या, नो टेंशन। तो भाई स्टार्ट करने के बाद से बस थोड़ी वेट करें। थोड़ी वेट करने के बाद भी आप लोगों का जो नहीं यार न्यू वापस हम स्टार्ट करेंगे पबजी मोबाइल को। सही है, तो बस थोड़ा ही मेरी जिगरो यहाँ पे वेट करें। तो भाई यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा सा अपडेट देखने को मिलेगा। तो भाई मेरे जिगरो इजीली से ये अपडेट कर लें। उसके बाद भाई आप लोग जब जाएंगे वहां पे आप लोग स्पाइडरमैन मूड आप लोगों को देखने को मिलेगा, उसको भी आप लोगों को क्या करना है, मेरे जिगरो डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद मेरी जिगरो आप लोग जैसे ही अपने स्पाइडरमैन जो नहीं है यार मूड उसको लगाएंगे, तो भाई बूम फटाका से भाई आप लोगों का जो नहीं है स्पाइडरमैन मूड लग जाएगा यार, स्टार्ट हो जाएगा। ऐसे नो टेंशन। तो इसका यही सोल्यूशन है। मेरे फ्रेंड का भी मैंने ऐसे करके उसको दिया था, उसका भी ऐसे प्रॉब्लम था, उसका नहीं हो रहा था, लेकिन भाई अभी चल रहा है ना। नो टेंशन। सही है, तो ओके भाई ब्रदर, अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखना, इसका यही सोल्यूशन है मेरी जिगरो।